जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। मैं चुरामन साहू, हमारा छत्तीसगढ़ न्यूज चैनल से आज हम कुछ बातों को लेकर भिलाईवासी शहर के बीच में आए हैं, भिलाईवासी के बीच में आए हैं। बात आज अटल आवास की है। अटल आवास वार्ड 22 कुरुद ढांचा भवन नालंदा पब्लिक स्कूल के पीछे जो अटल आवास है, उस विषय पर हम बात करने आए हैं। पहले प्रॉब्लम यह है कि छत जो होती है लेंटर, वो लेंटर अभी बरसात के दिनों में झड़ रही है, यानी टूट कर गिर रही है। और दूसरी समस्या ये है कि नाली की समस्या है। नाली जो है भरा हुआ है, साफ नहीं करते। जब नगर निगम के लोग आते हैं साफ करने के लिए, तो ये निगम के लोग ये कहते हैं कि आपने कंप्लेन किया है, जो हम साफ करेंगे। ये हो गया। उसके बाद ये देखिए सीढ़ियों का हाल, सीढ़ियाँ भी टपक कर गिर रही है। अब पता नहीं यहाँ कब क्या दुर्घटना हो जाए, कब क्या दुर्घटना हो जाए। शासन प्रशासन सब बेहोश है। जब दुर्घटना होगी तब शासन प्रशासन होश में आएंगे। पता नहीं यहाँ पर कब डेंगू हो जाए, कब मलेरिया फैल जाए, कब डायरिया फैल जाए। और भी बहुत सारे प्रॉब्लम आएंगे डेंगू का, इसलिए वीडियो बना रहे हैं। वैशाली नगर के विधायक माननीय रिकेश सिंह जी, आपका परिवार आपको बुला रहा है। आप कहते हैं ना कि पूरा वैशाली नगर मेरा परिवार है, तो रिकेश भैया आपका परिवार आपको बुला रहा है, याद कर रहा है। आप उनके जिंदगी में कब आओगे बोलकर उन लोग आपको ऊपर आशाएं लगाकर बैठे हुए हैं कि रिकेश भैया आएंगे और हमारे घर की मरम्मत करवाएंगे, नाली बनवाएंगे, हमको डायरिया डेंगू मलेरिया से